कुकी बहुत खुश थी क्योंकि उसको लगा कि हम उसको बाहर घुमाने के लिए लेके जा रहे हैं। लेके तो हम घुमाने गए थे, लेकिन ये क्या हुआ, कुकी के साथ हो गया धोखा। यहाँ पे हमने उसको नहलाने के लिए बिठा दिया था और मीनवाइल मैं चेक कर रही थी और बहुत सारी क्यूट चीज़ें डॉग्स रिलेटेड। फिर मैंने ना ये कॉम्प्लेक्स एक्सप्लोर किया जहाँ पे बहुत सारे पेट होम्स हैं, बहुत ही अमेजिंग जगह है। एंड इतने में मुझे दिख गई म्याऊ। म्याऊ बहुत ज़्यादा भूखी थी, तो मैंने सोचा कि इसको लाकर दिया जाए थोड़ा सा दूध, बिकॉज इसकी ना एक आंख भी नहीं थी, बहुत ही ज़्यादा सफरिंग में थी ये बंदी। और उसके बाद इस छुटकू सी बिल्ली ने फटाफट से पिया ये हमारा दिया हुआ दूध एंड बहुत ही ज़्यादा खुशी मिली मुझे भी ये करके। उसके बाद ना देखते ही देखते म्याऊ के साथ ना ये देखो एक और पार्टनर ज्वाइन हो गया और अभी इनकी लड़ाई देखना, देखो कैसे एक दूसरे से को पीट रहे हैं, बट हमें बहुत ही क्यूट लगा।